जैव पारिस्थितिक तंत्र में अहम भूमिका निभाने वाली गिद्धों को संरक्षित करने की आवश्यकता समझी जा रही है। तेजी से विलुप्त होते गिद्ध प्रजाति के पक्षियों की गणना के बाद चौंकाने वाले परिणाम सामने आए हैं। गिद्ध प्रजाति की घटती हुई जनसंख्या इस बात का गवाही देती है कि किसान अपने खेतों में जो कीटनाशक का उपयोग कर रहे हैं, उनके उपभोग से पक्षियों की प्रजनन क्षमता कम हो रही है, जिसके कारण गिद्धों की भी संख्या में कमी आई है। एक समय था कि घनी आबादियों में भी किसी जानवरों के मरने या मांस के चिथड़े नजर आने पर इनके झुंड मंडरा पड़ते थे, लेकिन अब गिद्ध ढूंढने नहीं मिलते। गिद्ध या जो वल्चर है वो निस्संदेह जो है उसकी संख्या में गिरावट आई है और इसके पीछे बहुत से इन्वायरमेंटल इफ़ेक्ट्स हैं और इस पे रिसर्च साइंटिस्टों का जो है पर्याप्त रिसर्च चल रहा है। पशु चिकित्सक और वन परिक्षेत्राधिकारियों ने गिद्धों के विलुप्ति के पीछे कई कारण बताए हैं, जिनमें मुख्य कारण क्लाइमेट चेंजेस को भी समझा जा रहा है। अब का जलवायु वातावरण इन पक्षियों के अनुकूल नहीं समझा जा रहा है। एक बात ये भी आई है कि डाइक्लोफेनिक सोडियम की वजह से भी जो है गिद्धों की संख्या जो है काफ़ी कम हुई है। तो इस दिशा में रिसर्च तो चल रहे हैं और निस्संदेह हम लोग एक कलेक्टिव प्रयास करना पड़ेगा कि गिद्ध जो कि हमारे एक इकोसिस्टम में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं, तो उनको बचाना बहुत आवश्यक है। गिद्धों की प्रजाति जिस तेजी से विलुप्त हो रही है, उससे लगता है कि इनके संरक्षण के लिए किए जा रहे सरकारी प्रयास बहुत कम है। गिद्धों की उपस्थिति अब केवल जू तक ही सीमित दिखने लगी है। कानन पिंडारी में अब एकमात्र गिद्ध मौजूद है। कैमरा पर्सन प्रकाश राके के साथ राजा मनसागर, बिलासपुर।